स्मॉच वॉइसेस स्वागत आप सभी का मेरे एक नए ब्लॉग वीडियो में, पहला ब्लॉग वीडियो। और ये चिड़िया देखिए, इनको ना तुलसी बहुत पसंद है। अगर मैं तुलसी यहाँ पर ऐसे करके रख दूँगा ना, थोड़ा भीड़ आएगी, देख सकते हैं। ये मेरा घर नहीं है, आंटी के पास आया हूँ। हमारे घर में तुलसी नहीं है बिकॉज ऑफ सम XYZ रीज़न। अभी देख सकते हैं, देखा खाने की भीड़। छीन के लेके हाथ से। सोना खिला, इतने कोने वैसे करके नहीं खिलाते हैं, खिला ऐसे कर दे वो लोग खाएंगे। हमें यहाँ पे खिला खिला खिला। बहुत क्यूट है, बहुत सॉफ्ट है गाइस। मैं एक लेने वाला हूँ इनमें से, एक नहीं दो। ये वाला नीचे वाला मटका दिख रहा है, ये वाला हाँ, ये इसमें अंडा है। और ये वाला दिख रहा है, इसमें भी अंडा है। पता नहीं क्यों मेरे 6 सब्सक्राइबर हो गया है। बहुत क्यूट है, घर के अंदर भी बहुत सारा है, अंडा बहुत है। गाइस आज के लिए बस इतने, मिलते हैं वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।